देखिए हम बना रहे हैं आज मटन। आज कुकर में बना रहे हैं। देखिए अब मटन आ गया है मेरा, धोआ के हो गया है रेडी। इसका प्याज हो गया बहुत अच्छी तरह से ग्रेवी। देखिए अब इसको हम डालेंगे कुकर में। देखिए डालेंगे अभी इसमें नमक हल्दी डाल देते अच्छी तरह से। देखिए हल्दी नमक डाल दिए। अब अच्छी तरह से पकाएंगे। गैस ये फ्राई हो रहा है अच्छी तरह से। हेलो गैस, मेरा यूट्यूब चैनल फिर से आप लोगों का स्वागत है। देखिए आज हम बना रहे हैं कच्ची। देखिए ये है कच्ची बना रहे हैं कुकर में। अभी इसमें अच्छी तरह से इसको डाल दिए हैं। अभी फ्राई करेंगे फिर मसाला वगैरह डालेंगे। देखिए गैस हम डाल देंगे मसाला। देखिए मसाला डाल देंगे, इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे। मिला के फिर मटन बना रहे हैं। चलिए आप लोग देखते हैं। देखिए गैस ये अच्छी तरह से मसाला पूरा फ्राई हो गया और इसमें हम डालेंगे पानी अपना स्वाद अनुसार। देखिए पानी डाल रहे हैं आप लोग। आगे सीटी मार लिया है मेरा मटन, अब बन के हो गया है रेडी। देखते हैं थोड़ी देर में। देखिए गैस डाल रहे हैं इसमें MDH। मटन हो गया बन के पूरा रेडी। आप लोग देखिए गैस MDH धनिया पत्ता डाल दिए। अब हो गया मटन बन के रेडी। देखिए आप लोग। चलिए आगे देखते रहिए। चलिए बाय बाय। देखिए गैस हम जा रहे हैं अपना घर, आगे आप लोग को दिखाएंगे। चलिए चलो चलो बाबू बैठो। देखिए गैस हम पहुंच गए अपना गांव। चलिए आप लोग को आगे दिखाते हैं। देखिए गैस हम पहुंच गए अपना घर, आप लोग को दिखाते हैं। चलिए उनको सब दिन रहना है तो। दादी देखो बाबा क्या कर रहे हैं बाबू। देखिए गैस हम आ गए अपना घर किचन में। देखिए मेरा सासू माँ बनाई है रोटी और इधर पुलाव। बहुत अच्छा लग रहा है गैस। आप लोग देखिए आगे फिर दिखाते हैं। गैस माँ यहाँ पर पर्ची जलाई है आग। इसको पहले का आदमी लोग पर्ची बोला जाता है। माँ बैठी है, हम लोग आ गए हैं। देखिए आप लोग। देखिए गैस हम लोग सब बैठ गए हैं खाने। कितना अच्छा लग रहा है। हम लोग आज आ गए हैं। हम लोग इधर उधर हम लोग चिकन मटन घुसाते नहीं हैं, इसीलिए हम लोग आज इधर खा रहे हैं। सब माँ बाबा भी बैठ गए हैं। देखिए सब हम लोग यहाँ मस्ती कर रहे हैं। गैस आप लोग देखिए।